5,500 रुपये में भैया फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन। ये नहीं कि 5,500 पे डाउन पेमेंट मांग रहा हूँ या 5,500 पे डिस्काउंट दे रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। 5,500 रुपये में फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन हमारे पास मिल जाएगी। नई नहीं होती, कभी आपने नहीं समझने की गलती करें। सेकंड हैंड रीफर्बिश मशीन होगी, LG सैमसंग की मशीन होगी सारी की सारी। 2 साल की वारंटी के साथ में मिलेगी आपको। ठीक है, आप देख सकते हो मॉडल, इन्वर्टर मॉडल वगैरह 5,500 से शुरू है, 7,000 रुपये खत्म है मशीन मेरे पास। अच्छा जी। इसके अलावा भी हमारा ऑफर चल रहा है, फेस्टिवल ऑफर चल रहा है हमारे साथ। आउटलेट पाइप फ्री है, ठीक है, इनलेट पाइप फ्री है, एडॉप्टर फ्री है, इंस्टॉलेशन फ्री है, डेमो फ्री है। क्या बात है सर, कहाँ आना पड़ता है लेने के लिए? सर आने के लिए स्क्रीन पे नंबर आ रहा है, कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए। पुल बंगश मेट्रो स्टेशन, ढिंगना इलेक्ट्रॉनिक, दिल्ली।